अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल समो का ढाबा। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही स्पेशल रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि देखें इंग्रेडिएंट्स तो ये रखे हुए हैं, इसमें स्पेशलिटी क्या है। तो स्पेशल ये है कि मेरी जितनी भी सारी बहनें हैं गौर से सुन लें कि ये फ़ैट बर्निंग के लिए सबसे बेस्ट कहवा है। और इसके अलावा मैंने आप लोगों को ये भी बताना है कि ये जो कहवा है हम लोगों ने कोरोना में बहुत ज़्यादा यूज़ किया था। इससे बहुत ज़्यादा आपका इम्यून सिस्टम भी सही होता है और उसके अलावा गला वगैरह, आपका स्टमक, हर चीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। इसके लिए जो मैंने इंग्रेडिएंट्स लिए हैं वो मैं आप लोगों को बताऊंगी और जो पानी है, जो इसका सारा प्रोसीजर है वो मैं बताती हूँ। सबसे पहले तो मैंने एक सॉस पैन में ये वाले 5 ग्लास पानी लिए, ठीक है, ये वाले 5 ग्लास। अब इंग्रेडिएंट्स की बारी आती है। तो ये चीज़ें आप लोग देख रहे हैं सब हमारे किचन में मौजूद होती हैं। इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको बाज़ार से लानी पड़े, ठीक है। सबसे पहले इसमें 1/4 टीस्पून साबुत काली मिर्च, आधा फूल बादियान का, 5 से 6 लौंग, एक छोटी सी दालचीनी का टुकड़ा है हमारे पास, 1/4 टीस्पून अजवाइन है, 1/4 टीस्पून ज़ीरा है, 5 हमारे पास सब्ज़ इलायची हैं और एक हमारे पास मोटी काली इलायची है, ठीक है। उसके अलावा 1 टीस्पून के बराबर हमारे पास चॉप जिंजर है, अदरक। ये सब चीज़ें मैं डालूँगी इस पानी के अंदर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले पानी को रखूँगी चूल्हे के ऊपर, ठीक है, और ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं ये इसमें डालूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये जो कहवा है ना, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, आपने ज़रूर बनाना है और ट्राई करना है। और रात के वक्त जब सोने से पहले आप ये पिएंगे और बच्चों को भी बेशक पिला सकते हैं। और ये बहुत हेल्दी होता है और इससे उनका स्टमक और गला वगैरह बिल्कुल ठीक रहेगा, ठीक है। और इसको हमने 15 से 20 मिनट तक इसको हम बॉईल करेंगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा नहीं इसको पकाना कि बिल्कुल ये 1 गिलास पानी, नो, सिर्फ 15 मिनट हम इसको बॉईल करेंगे और थोड़ा अच्छा प्यारा सा इसका कलर होगा ही तो हम बस इसका चूल्हा बंद कर देंगे। उसके बाद इसको कप में डालेंगे और उसमें लेमन जूस और हनी डाल के आप पी सकते हैं। अगर आपको हनी नहीं पसंद या आप शक्कर भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर कुछ भी मीठा नहीं डालना तो सिर्फ लेमन जूस डाल के भी पी सकते हैं। चलें, अब ये 15 से 20 मिनट तक पकता है तो फिर मैं आपको बताती हूँ कि इसकी कैसी शक्ल आएगी। इन द मीनवाइल जल्दी से जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये देखें जी, ये इसका इतना मतलब कि 1 गिलास कम हो जाए बस। अब मैं इसका चूल्हा बंद कर दूंगी और मैं इसको डालूंगी मग में। बिस्मिल्लाह। कलर देखा है इसका कितना खूबसूरत है, इतना ही ये इफ़ेक्टिव भी होगा इंशाल्लाह। अच्छा, मैं क्या करती हूँ कि मैं ना इसमें सिर्फ लेमन ऐड करूँगी। मैं हनी या शक्कर वगैरह नहीं यूज़ करती, लेकिन अगर आप लोगों ने यूज़ करनी हो तो आप कर सकते हैं। बिस्मिल्लाह। इसमें मैं हनी ऐड करूँगी 1/2 टीस्पून। बिस्मिल्लाह। आपने ये ज़रूर बनाना है और ट्राई करना है, फिर मुझे बताना है। ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। और आजकल फिर आपको पता है कि कोरोना का तो बस इस्तग़फ़ार के मतलब ये सिस्टम चलने लगा हुआ है। तो अल्लाह ताला सबको अपनी हिफाजत में रखे, आमीन सुम आमीन। थैंक यू वेरी मच। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।